एक ऐसा तरीका लेके आई हूँ फ्रेंड कि पुरानी से पुरानी खांसी को चुटकियों में ये ठीक करने का दावा रखता है। तो फ्रेंड देखिए, मैं यहाँ पे छुहारे ली हूँ, जो काला छुहारा होता है वो ली हूँ। तो हमें जितना इस्तेमाल करना रहेगा हम उतना ही लेंगे। तो देखिए, मैंने इसमें से 4 पीस ले लिया है। अब इसको हम कट कर लेंगे फ्रेंड। इसको काट के और इसको छोटे छोटे टुकड़े में हम इसको काट लेंगे अच्छे से। तो फ्रेंड ये ऐसा तरीका है कि आपकी कितनी भी पुरानी से पुरानी खांसी हो, ये चुटकियों में ठीक कर देगा। सिर्फ 3 दिन इसका इस्तेमाल करिए फ्रेंड, और आपको खांसी कितनी भी पुरानी खांसी हो उससे आपको ज़रूर राहत मिल जाएगी। तो फ्रेंड देखिए, मैं इसको काट के इसके अंदर का बीज निकाल लेती हूँ और फिर मैं इसको आपको बताऊँगी कि इसको हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक ऐसा तरीका है फ्रेंड कि कितनी भी पुरानी खांसी हो मिनटों में ठीक कर देगी। सिर्फ आप इसको 2 टाइम इसका सेवन करिए, सुबह शाम, और 3 दिन के अंदर आपकी खांसी को ये बिल्कुल ख़त्म करने का दावा रखता है। तो फ्रेंड ये बहुत पुराना उपाय है और मैं आपके सामने लेके आई हूँ। मुझे दादी लोग ने बताया था तो हम लोग यही यूज करते हैं। तो फ्रेंड मैं सोची कि आप लोग को बता दूँ। तो देखिए, मैंने इसको टुकड़े टुकड़े कर लिए हैं, देख सकते हैं। इतना छोटा छोटा टुकड़ा मैंने करके ले लिया है और ऐसे ही बिल्कुल हमें लेना है, छोटा छोटा टुकड़ा। और आपके छोटे बच्चे हैं जिसकी खांसी हुई है तो आप इसको और भी छोटा कर सकते हैं कि वो अच्छे से खा सके। तो देखिए फ्रेंड, मैं यहाँ पे कढ़ाई गरम करूँगी। तो यहाँ कढ़ाई गरम हो गया है। अब उसमें हमें इसको डालना है। इसमें घी वो कुछ नहीं डालना है, सिर्फ इसको सूखा ही हमें भूनना है इसमें, कि इसको अच्छे से सेक लें इसमें। तो देखिए फ्रेंड, इसको हम अच्छे से सेक लेंगे दोनों बगल से। ये छोटे छोटे टुकड़े किए हैं कि अच्छे से सिक जाएंगे। और आपके छोटे बच्चे हैं तो इसको और भी आप छोटा छोटा काट के ले लीजिए। तो देखिएगा फ्रेंड, सिर्फ आप इसको 3 दिन आप इसको उपयोग में करिए और फ्रेंड आपका पुरानी से पुरानी खांसी मिनटों में ठीक हो जाएगा फ्रेंड। ये मैं ये दावा कर रही हूँ कि आपकी खांसी 3 दिन के अंदर ही ठीक हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड, मैं इसको भून रही हूँ। इसको अच्छे से हम लोग अच्छे से सेक लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, इसको दोनों बगल हमें अच्छे से सेक लेना है। तो देखिए, अब गैस बंद करते हैं। और देखिए, ये हमारा सिक गया है। देखिए, सिर्फ हमें ऐसा ही करके लेना है। तो देखिए, ये सिक गया है। तो फ्रेंड मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि इससे आपकी पुरानी से पुरानी खांसी को 3 दिन के अंदर ही ठीक कर देगा फ्रेंड। आप इसको एक बार इस्तेमाल करके देखिए। तो देखिए फ्रेंड, मैं इसको निकाल लेती हूँ और मैं इसको दिखाऊंगी अच्छे से आपको। तो हम कढ़ाई में से इसे निकाल लेते हैं बाहर। देखिए, मैंने इसको अच्छे से सेक लिया है। आप देख सकते हैं कि कैसा मैंने इसको सेक के लिया है। बिल्कुल ऐसा ही आपको भी सेकना है। तो या तो कढ़ाई में या तो आप तवे पे इसको अच्छे से सेक सकते हैं। देखिए फ्रेंड, कैसा सिका हुआ है। बिल्कुल हमें ऐसे ही लेना है फ्रेंड। ये 3 दिन के अंदर आपकी खांसी, पुरानी से पुरानी खांसी को ठीक कर देगा। ये हम दावे के साथ कह सकते हैं। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिए। ये बहुत अच्छा ट्रिक है।